एंड गुड मॉर्निंग। मेरे यूट्यूब चैनल असवानी सर ITI में आप सभी का स्वागत है। आज मैं आप लोगों को वेल्डर सिलेबस से सबसे पहला जो चैप्टर आता है इम्पोर्टेंस ऑफ ट्रेड ट्रेनिंग के बारे में आप बताने जा रहे हैं। प्यारे बच्चों ध्यान से सुनिए, ये आपका सिलेबस चालू हो रहा है आज से और इसमें बहुत से खास चीज़ मैं बताऊंगा जो आपके आगे चल के बहुत काम आएगी। तो प्यारे दोस्तों पूरा वीडियो में बने रहें और बीच में वीडियो को स्किप ना करें। और मेरे यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें प्यारे दोस्तों। तो आज हम चालू करने वाले हैं इम्पोर्टेंस ऑफ ट्रेड ट्रेनिंग। यहाँ पे देख सकते हैं आप, इसमें पढ़ेंगे कि वेल्डर व्यवसाय में प्राप्त दक्षताओं को बताने में सक्षम होंगे कि वेल्डर व्यवसाय क्या महत्व है, कहाँ इसका उपयोग किया जा सकता है, कहाँ कहाँ रोजगार मिल सकता है, कहाँ किस गवर्नमेंट सेक्टर में जा सकते हैं, प्राइवेट सेक्टर में जा सकते हैं, कहाँ कहाँ आप इसका लाभ ले सकते हैं प्यारे दोस्तों। तो इसके बाद CTI भी कर सकते हैं, अप्रेंटिसशिप भी कर सकते हैं, रेलवे में भी अप्रेंटिस कर सकते हैं। सारी चीज़ मैं डिटेल्स में बताने वाला हूँ प्यारे दोस्तों, तो वीडियो में बने रहें। देखिए प्यारे दोस्तों, यह व्यवसाय उन उम्मीदवारों के लिए होता है जो पेशेवर वेल्डर बनने की इच्छा रखते हैं। माने यह ट्रेड जो होता है ना, 1 साल का कोर्स होता है। जो वेल्डर होती है ये इंजीनियरिंग कोर्स है, ये 1 साल का कोर्स होता है। अगर सेमेस्टर वाइज माने तो ये दो सेमेस्टर में अवेलेबल हो जाती है प्यारे दोस्तों। तो फिलहाल इस समय जो ईयरली चल रही है तो 1 साल का होता है। 8वीं पास पे इसको फॉर्म को भरा जाता है। और जो वेल्डर के काम करने के इच्छुक होते हैं, जो वेल्डर का काम कर सकते हैं, जैसे फैब्रिकेशन वर्क हो गया या स्टील फर्नीचर का काम हो गया, या किसी कंपनी में जाना चाह रहे हैं मेंटेनेंस के लिए या स्टील कंपनी में काम करना चाह रहे हैं, उसके लिए बहुत खास होने वाली वीडियो है प्यारे दोस्तों। तो पापा को तो फौजी बनना है। तो डियर स्टूडेंट, जो इससे जो आपको दक्षता क्या प्राप्त हो सकती है मैं उसके बारे में बताऊंगा। ध्यान से सुनिए। इस व्यवसाय से जो सब प्रशिक्षण के उपरांत परीक्षार्थी को निम्नलिखित जो होती है ना, निम्नलिखित आप स्किल इससे अचीव कर सकते हैं, प्राप्त कर सकते हैं, स्किल प्राप्त कर सकते हैं, कौशल प्राप्त कर सकते हैं। इससे गैस वेल्डिंग के द्वारा MS शीट पर, MS पाइप पर वेल्डिंग कर सकते हैं। इसमें आप आर्क वेल्डिंग यानी शिल्डेड मेटल आर्क वेल्डिंग कर सकते हैं MS प्लेट पर। सभी पोजीशन में 4 पोजीशन आपने पढ़ा होगा। अगर कोई नया होगा तो उसको बता देता हूँ मेरे प्यारे दोस्तों, जो पढ़ा होगा तो जान ही रहा होगा 4 पोजीशन होता है। एक तो सबसे आसान पोजीशन फ्लैट पोजीशन, हॉरिजॉन्टल पोजीशन, वर्टिकल पोजीशन और ओवरहेड पोजीशन। ये 4 पोजीशन में होती है, जिसको हम बिल्डर उसको इजीली बिल्डिंग करता है और बाकी अपने स्किल के हिसाब से अपना वो काम करता है प्यारे दोस्तों। तो ये पहला जो होता है कि MS शीट पर पाइप बिल्डिंग MS शीट पे बिल्डिंग कर सकता है, गैस वेल्डिंग के द्वारा पाइप पे बिल्डिंग कर सकता है, आर्क वेल्डिंग कर सकता है, MS प्लेट सभी प्लेटों पर सभी पोजीशन में वेल्डिंग कर सकता है। दूसरा जो सीट के प्लेटों की जो मोटी प्लेटें होती हैं 10 mm, 15 mm, 20 mm, 30 mm की जो प्लेटें होती हैं मोटाई की, उसको ईजिली वो गैस ऑक्सीय स्टील गैस कटिंग के द्वारा वो काट सकता है। बेवल कट गोलाकार काट सकता है, जैसे उसको शेप में काटना हो काट सकता है। इसके द्वारा वेल्डिंग के द्वारा मरम्मत का भी कार्य किया जा सकता है। MS शीट और MS प्लेट को गैस मेटल आर्क वेल्डिंग के द्वारा भी वेल्डिंग किया जा सकता है। GMAW जिसको कहते हैं, या MIG वेल्डिंग कहा जा सकता है प्यारे दोस्तों। जो नए होंगे GMAW का फुल फॉर्म बता देता हूँ, लिख ले। गैस मेटल आर्क वेल्डिंग, गैस मेटल आर्क वेल्डिंग, गैस मेटल आर्क वेल्डिंग GMAW का फुल फॉर्म होता है। MS का मतलब में माइल्ड स्टील होता है प्यारे दोस्तों। उसके बाद आपको ये जो आप स्किल सीखेंगे, स्पार्ट वेल्डिंग मशीन व प्लग कटिंग मशीन की कुशलतापूर्वक चला सकते हैं। जो स्पार्ट वेल्डिंग मशीन होती है जो ये रेजिस्टेंस वेल्डिंग के अंतर्गत आती है, प्लग कटिंग मशीनें आती हैं जो ये रेजिस्टेंस वेल्डिंग के अंतर्गत आती हैं प्यारे दोस्तों। तो ये जो समझ में नहीं आएगा कमेंट में ज़रूर बताइएगा, और मेरे यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो आप ज़रूर सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन को दबाना ना भूलिए मेरे प्यारे दोस्तों। तो शिल्डेड मेटल आर्क वेल्डिंग प्रक्रिया द्वारा कास्ट आयरन का वेल्डिंग किया जा सकता है। शिल्डेड मेटल आर्क वेल्डिंग, जिसको आर्क वेल्डिंग हम नॉर्मली बोला जाता है, लेकिन इसकी प्रक्रिया आगे बताई जाएगी अच्छे से, क्योंकि जो कास्ट आयरन होता है थोड़ा हार्ड होता है, वो टूट जाता है, इसलिए उसको पहले प्री हीट करना जरूरी होता है। तो आगे सीखने का मार्ग है कि व्यवसाय को सफलतापूर्वक पूर्ण करने के पश्चात परीक्षार्थी व्यवहारिक कौशल और ज्ञान हासिल करने के लिए अनुमोदन प्रशिक्षण योजना के तहत 1 वर्ष की अवधि के लिए पंजीकृत उद्योग संगठन में प्रशिक्षु के रूप में प्रशिक्षण प्राप्त कर सकता है। प्यारे दोस्तों, अप्रेंटिसशिप की बात किया जा रहा है यहाँ पे। और आपको स्किल और आगे लेना है तो आप CITS कर सकते हैं, CTI कर सकते हैं, या आप अप्रेंटिसशिप कर सकते हैं जो 1 साल का कोर्स होता है। आपको इससे ज़्यादा नॉलेज उसमें मिलेगा, प्रैक्टिकली रूप से मिलेगा प्यारे दोस्तों।
मैं आगे बात करने जा रहा हूँ रोजगार के अवसर। अगर इससे अगर ITI कर लेते हैं, 1 साल का कोर्स है एक बिल्डर का, जब ITI करने के बाद आप एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटी जो रोजगार के अवसर मिलेंगे निम्नलिखित क्षेत्रों में मिलेंगे। आप ध्यान से सुन लीजिए या नोट कर लीजिए। आप जान ही रहे हैं कि आज के समय में कितना स्टील का काम चल रहा है। छत बन रहे हैं, पुल बन रहे हैं, ब्रिज बन रहे हैं, सब स्टील का काम, लोहे के काम से हो रहे हैं। भवन का निर्माण भी हो रहा है जो स्टील फर्नीचर के काम से हो रहे हैं। तो इस संरचनात्मक निर्माण में पुल, छत, भवन निर्माण में किया जाता है। ऑटोमोबाइल के क्षेत्र में उनके सहयोगी उद्योग के द्वारा साइट निर्माण गतिविधियों जैसे बिजली स्टेशन, खनन उद्योग में, सेवा उद्योग जैसे सड़क परिवहन, रेल में। संरचना के कार्य में ऑटोमोबाइल के क्षेत्र में साइट निर्माण गतिविधि जैसे बिजली स्टेशन, खनन उद्योग में, सेवा उद्योग जैसे सड़क परिवहन में, जहाज के निर्माण में, शिप में या एरोप्लेन में। सबसे इम्पोर्टेंट ज्यादा काम तो बिल्डिंग का काम एरोप्लेन में होती है। रक्षा क्षेत्रों में जैसे आपको ऑर्डिनेंस फैक्ट्री में जाना हो, जैसे ऑर्डिनेंस, इंडियन ऑर्डिनेंस फैक्ट्री में, उसमें वेल्डर के लड़के बहुत जाते हैं। सार्वजनिक उद्योग जैसे कि भेल होती है जो गवर्नमेंट से, सेंट्रल गवर्नमेंट की कंपनी है, BHEL भारत हैवी इलेक्ट्रिकल लिमिटेड जो रेलवे के सारे पार्ट्स बनाती है, उसमें आप जा सकते हैं। जो NTPC है जो बिजली के जो काम करती है, नेशनल जो NTPC है ये, इसमें भी भारत के अंतर्गत आने वाले निजी क्षेत्र उद्योग हैं, इसमें भी जा सकते हैं आप। ONGC में जा सकते हैं, LOCL में जा सकते हैं, HPCL में जानते हैं हिंदुस्तान भारत पेट्रोलियम कॉर्पोरेशन लिमिटेड। ONGC में भी जा सकते हैं। स्वरोजगार भी खोल सकते हैं। प्यारे तो आज के समय में सबसे खास चीज़ है कि जो बिल्डर से लड़के ITI करते हैं वो स्वरोजगार करके भी अपना बहुत जीवन यापन सही से काम चला। कोई दुकान कर लेते हैं, रजिस्ट्रेशन कर लेते हैं, आराम से वो स्टील फर्नीचर काम करते हैं, ग्रिल चैनल बनाना, कुर्सी मेज बनाना, चारपाई बनाना, चौकी बनाना, बेड बनाना, अलमारी बनाना, बहुत सारे काम ऐसे हैं जो स्वरोजगार के द्वारा किया जा सकता है। प्यारे दोस्तों बहुत ज़्यादा खर्चा में नहीं होगा, बहुत कम खर्चे में आप ये काम कर सकते हैं। प्यारे दोस्तों जो आज का जो ये पहला जो मेरा सिलेबस का जो चैप्टर था इंपॉर्टेंस ऑफ ट्रेनिंग के बारे में, इसमें किसी को कोई दिक्कत होगी तो मुझे मेरे नंबर पे कॉल करके मेरे से बात कर सकता है। मैं दोबारा उसको रिवीजन कर सकता हूँ या PDF सेंड कर सकता हूँ, उसको अपना पढ़ सकता है। 7007276391 पे आप डायरेक्ट कॉल कर सकते हैं। तो आज का वीडियो कैसा लगा आप लोग कमेंट में ज़रूर बताइएगा। प्यारे दोस्तों देखिए बिल्डिंग एक ऐसा एक ऐसा स्किल है ना, आपको कहीं बेरोजगार बैठने की ज़रूरत नहीं है। प्यारे दोस्तों बिल्डिंग से आप सबसे तो कम आपकी पढ़ाई, सबसे कम क्वालिफिकेशन 8वीं पास पे आपको फॉर्म भरनी है। फॉर्म भरने के बाद आप इजीली आप ट्रेनिंग ले सकते हैं, 1 साल का ट्रेनिंग ले सकते हैं। वो गवर्नमेंट ITI से ले सकते हैं या प्राइवेट ITI से ले सकते हैं या कौशल मिशन से ले सकते हैं, जो UPSDM चलते हैं उससे ले सकते हैं। 3 महीना 4 महीना कोर्स, और इसमें बहुत खर्चा नहीं है रोज़गार खोलने में। एक छोटा मशीन लगेगा आपको, एक ग्राइंडर लगेगा, एक लोहा काटने वाली, एक हथौड़ा सीधा करने वाले, ये बहुत 50 से 60 हज़ार में आपके रोजगार व्यवसाय चालू हो जाएंगे और इससे आपका अच्छा खासा इनकम होगी। क्योंकि मेरे प्यारे दोस्तों मैं देख रहा हूँ कि वेल्डिंग के क्षेत्र में ऐसा मतलब चट्टी चौराहा नहीं है जहाँ पे बिल्डिंग के शॉप ना हो और दबा के काम चलते हैं। भाई साहब इंफ्रास्ट्रक्चर के काम, घर के काम, मकान के काम बहुत सारे लगे रहते हैं। आज के समय में जो ग्रिल चैनल्स बन रहे हैं, जंगले बन रहे हैं, गेट बन रहे हैं, सब MS सीट का, MS पाइप का बन रहे हैं। तो प्यारे दोस्तों आपको बेरोजगार नहीं बैठना है, तो आप ज़रूर ये काम करें। जो मेरे चैनल पर नए हैं, जो ITI नहीं करे हैं वो ITI कर ले। ITI करके अपना रोज़गार खोल सकते हैं। अगर सरकारी गवर्नमेंट जॉब चाहते हैं तो गवर्नमेंट सेक्टर में भी जा सकते हैं, जैसे भेल हुआ, NTPC हुआ, रेलवे हुआ, इंडियन ऑर्डिनेंस फैक्ट्री हुआ। तो प्यारे दोस्तों ये आप लोग के लिए ये वीडियो अगर लाभदायक हुआ होगा तो कमेंट में ज़रूर बताइएगा। मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन दबा लीजिएगा ताकि कोई भी नोटिफिकेशन मैं वीडियो डालूं तुरंत नोटिफिकेशन प्राप्त हो। तो आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।